अब हम यहाँ पर हल्की हल्की किक मार के और जो एक ज़ीरो पॉइंट होता है जहाँ पर दोनों वॉल्व रिलीज़ रहते हैं वो पोजीशन लेके आएंगे। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका क्राफ्टर मॉडल के इस एक और वीडियो में। और जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे पास में है CVG एक्सट्रीम। और आज के इस वीडियो में हम एक थोड़ी सी स्पेसिफिक चीज़ करने वाले हैं और वो है इसके हेड टैपिट में आने वाली जो आवाज़ है उसको हम एनालाइज़ करेंगे। क्या ये DIY में घर पे ही या आपके खुद के गैराज में आप इसको फिक्स कर सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि ये किस तरीके की आवाज़ आ रही है। तो उसके लिए हम पहले गाड़ी चालू करेंगे। तो गाइस ये लो RPM पे जो आवाज़ है वो आप सुन सकते हैं कि ये जो आवाज़ है कुछ चीज़ टकराने की जो एक आवाज़ है, ये आवाज़ बेसिकली जो हेड टैपिट होता है इनटेक और एग्जॉस्ट वाल्व उसके ढीले होने की होती है। तो बेसिकली हम आज की इस वीडियो में इसके हेड कवर को खोल के उसके जो वाल्व टैपिट है उसको थोड़ा सा टाइट करने वाले हैं। और मैं उम्मीद करता हूँ कि ये ऐसा करने से हमारी ये जो आवाज़ है वो और स्मूथ हो जाएगी। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हमें इसका जो पैनल है और जो टैंक है ये खोलना होगा ताकि हम हेड तक आसानी से पहुंच जाएं। तो चलिए शुरू करते हैं, लेकिन पहले गाड़ी बंद कर देते हैं। और सबसे पहले सीट कवर खोलेंगे और इसका जो फ्यूल टैंक है उसको खोलने के लिए सिर्फ आपको ये 12 नंबर का एक नट खोलना है और फ्यूल टैंक आसानी से खुल जाएगा। लेकिन इसको निकालने से पहले ये दोनों साइड के पैनल खोल लीजिएगा, नहीं तो ये इसमें फिक्स होता है। तो इस टैंक को निकालने के बाद में सबसे पहले हमें 10 नंबर के ये जो हेड वॉल्व के हेड कवर के जो नट होते हैं ये हमें खोलना है। यहाँ पर एक कैटालिटिक कन्वर्टर लगा हुआ है, इसको निकालना है। ये सारे काम हमें करना है। उसके बाद हमें इसके जो कवर हैं वो जो वॉल्व हैं वो दिखेंगे। तो गाइस ये हमारा हेड जो है खुल गया है। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ये पहला ये वॉल्व थोड़ा ढीला है और इसको हम थोड़ा सा हल्का हल्का किक मार के चेक करेंगे। अगर स्पार्क प्लग निकाल लेंगे तो इसको आसानी होगी, क्योंकि अभी कंप्रेसर बन रहा है। ये एक ही आवाज़ कर रहा है फिलहाल, दूसरा ठीक है मेरे हिसाब से। तो गाइस वैसे तो हमने इसको चेक कर लिया है कि इसका एक वॉल्व जो है थोड़ा सा ढीला है, लेकिन फिर भी हम एग्जैक्टली सही कंडीशन देखने के लिए इसका स्पार्क प्लग खोल रहे हैं, ताकि जो कंप्रेशर है गाड़ी में जो बन रहा है जिसकी वजह से वो सही जगह पर नहीं आ पा रहा है, वो चीज़ बनना बंद हो रहा है। अब हम यहाँ पर हल्की हल्की किक मार के और जो एक ज़ीरो पॉइंट होता है जहाँ पर दोनों वॉल्व रिलीज़ रहते हैं वो पोजीशन लेके आएंगे। तो गाइस ये भी थोड़ा लूज़ है और इसको तो हमने आपको दिखाई दिया था।
गाइस इस कंडीशन में इसकी आवाज़ को और ज़्यादा ठीक से समझने के लिए हम अभी फ़िलहाल इसको स्पार्क प्लग को वापस फिट कर रहे हैं और गाड़ी को एक दो क्रैंक स्टार्ट करके देखते हैं कि एक्चुअल आवाज़ कहाँ पे है। तो गाइज़ यहाँ पर हमने एक एक करके इसके जो वॉल्व हैं, इसका जो रैचेट, जो रिलीज़ रैचेट है उसको हम खोलेंगे। हालांकि ये भी एक नट ही होता है और नोज प्लायर से हमें इसको पकड़ना होगा पहले। कसने से पहले थोड़ा सा एक बार हिला के देखेंगे और उसके बाद उसी पोजीशन पे लाके उसको कस देंगे। हिला के देखिए एक बार। ठीक। अब सेम प्रोसीजर हमें इस वाले वॉल्व के साथ में करना है। वाइज ये वाला जो वॉल्व आप देख रहे हैं ये बेसिकली फ्यूल इनटेक वॉल्व है और ये एग्जॉस्ट गैस वॉल्व है। तो गाइस फ़िलहाल हमारे जो इसमें वर्टिकल जो मोमेंट था वो तो हमने इसका कवर कर दिया है। आप देख सकते हैं वर्टिकल मोमेंट नहीं हो रहा है, लेकिन फ़िलहाल इनमें इस तरीके का ये जो हॉरिजॉन्टल मोमेंट है ये दोनों में भी थोड़ा थोड़ा है, ये देखिए। तो उसके लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक एक नट दिया हुआ है। पहले इसको खोलना होगा हमको। ये एक नट यहाँ पे है, एक यहाँ पे है और फिर इसमें जो माइनस का स्क्रू है उसके लिए जगह दी हुई है, तो इसको भी हमें करना है। तो गाइस हमने इसको अभी सेट कर लिया है फ़िलहाल और अब हम एक बार गाड़ी को चालू करके देखते हैं। तो गाइस आप सुन सकते हैं कि आवाज़ पहले से ज़्यादा स्मूथ हो रही है, स्मूथ आ रही है। रेस है ना हल्की सी। तो गाइस अब आवाज़ बिल्कुल क्लियर आ रही है। अब आइए इसका एक बार जो कवर है उसको लगा के और फिर से इसकी आवाज़ सुनते हैं। कवर आने से मेरे हिसाब से इसका जो आवाज़ है, ये बची हुई आवाज़ भी पूरी तरीके से बंद हो जाएगी। गाइस हेड की सफाई के साथ साथ ये जो कैटालिटिक कन्वर्टर इसमें लगा हुआ है, इसके पाइप की भी अगर आप सफाई कर लेंगे तो इससे काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा गाड़ी के परफॉर्मेंस पे पड़ता है। काफ़ी ज़्यादा कार्बन इसमें से निकल रहा है। आइए गाइस अब इसको कवर को वापस इसमें फिट कर देते हैं और लगाते समय बस एक चीज़ का ध्यान रखना है कि ये जो यहाँ पर ये जो रबर की जो पैकिंग है उसमें किसी तरीके की कोई डस्ट वगैरह ना रहे, कोई हार्ड मटेरियल उसके बीच में ना रहे, नहीं तो ऑयल का जो लीकेज है वो शुरू हो जाता है इस कंडीशन में।
तो गाइस हमारा जो काम है लगभग पूरा हो चुका है। अब आइए गाड़ी को एक बार फाइनली स्टार्ट करके इसकी जो आवाज़ है उसको और जस्टिफाई कर लेते हैं कि ये जो हमने काम किया है इतना, ये कितना वर्थ रहा है। तो गाइस हमारे हिसाब से तो काफ़ी हद तक इसकी जो आवाज़ है वो कम हो गई है। तो मैं उम्मीद करता हूँ एक छोटा सा वीडियो जिसमें आज हमने आपको जो बेसिकली 150 सीसी में जो हीरो होंडा की CVC है उसके टैपेट वॉल्व को टाइट करना आपको बताया, आपको पसंद आया होगा। अगर कुछ डाउट या क्वेरी होती तो आप बेशक हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं हम अपने अगले वीडियो में कुछ नए काम के साथ में, कुछ नए अनुभव के साथ में। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग अस। जय हिंद, जय भारत। For more updates, subscribe to our channel, click the show links and enjoy watching the videos.